213 वेगों में से तीसरा वेग है जिरंबा वेग, जिसको बोलते हैं उवासी। उवासी हमें तब आती है मोस्टली जब हमारी बॉडी ऑक्सीजन लेवल की कमी महसूस कर रही हो। बट मोस्टली लोग क्या करते हैं, ये जो एक वेग है इसको रोकने की कोशिश करते हैं जब कहीं बाहर वगैरह होते हैं, मोस्टली किसी के सामने। इसको रोकने से हमारी बॉडी का सीधा सीधा ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है। तो आपको पता ही ऑक्सीजन लेवल की कमी से कितनी बड़ी कॉम्प्लिकेशंस और कितनी प्रॉब्लम्स खड़ी हो सकती है हमारी बॉडी में। सो फाइनली मैं यही कहना चाहूंगा कि अगर आपको उबासी आए तो पूरी मुंह खोल के अच्छे से उबासी लें, ताकि आपकी बॉडी का जो ऑक्सीजन लेवल है, जो कमी महसूस कर रही है, वो पूरी हो सके। तो दोस्तों, अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो क्रीपर लीफ को फॉलो करो और जितना हो सके ज्यादा